नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अभिषेक। तो मैं आज आपको बताना चाहूँगा कि इंडिया पे 20,000 के अंदर आप एक गेमिंग पीसी कैसे बिल्ड कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो पहला जो कंपोनेंट हम लोग के सामने आता है वो है AMD की तरफ से एथलॉन 3000G। तो ये है एक CPU है जो आजकल के पीसी में बहुत ही इम्पोर्टेंट पार्ट है। तो अगर आप पीसी आप बनाना चाहते हो मार्केट में, तो आपको एक अच्छी CPU की ज़रूरत है। तो अगर आप अच्छी CPU नहीं लाते हो मार्केट में, आपकी पीसी के अंदर आप नहीं लगाते हो, तो वो आपको अच्छी परफॉर्मेंस नहीं देगा। तो पहला है कि ये जो CPU है ये AMD की तरफ से आता है और ये 2 कोर्स वाला एक CPU है, तो जिसके अंदर आपको रेडियन वेगा ग्राफिक्स देखने को मिल जाता है। तो आपको अलग करके एक ग्राफिक कार्ड इंस्टॉल करना नहीं पड़ेगा। तो ये ऑलरेडी एक 35 वाट का एक CPU है जिसके अंदर आपकी पावर कंज्यूम करेगा। तो ये बहुत ही अच्छा है। आपको छोटे मोटे का मॉडर्न गेम्स आप इसमें आराम से खेल सकते हो। तो आपको सिर्फ आपको ड्राइवर इंस्टॉल करना पड़ेगा और आप आराम से आजकल का मॉडर्न गेम्स खेल सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं करेगा। सेकेंड जो पार्ट हम लोग के सामने है वो है एक मदरबोर्ड, जिसके अंदर आप सारे कंपोनेंट्स आप प्रॉपरली इंस्टॉल करोगे। तो ये है आसूस की तरफ से आसूस A320M की, जो कि 2020 और 2019 में बहुत ही फेमस एक मदरबोर्ड है, जिसके अंदर आप AMD की तरफ से राइजन सीरीज़, एथलॉन सीरीज़ आप आराम से इंस्टॉल कर सकते हैं। तो ये जो AMD की तरफ से एथलॉन हम लोगों ने चूज़ किया प्रीवियसली, अब इसके अंदर आराम से इंस्टॉल कर सकता हूँ। और ये अराउंड 3200 mAh तक ये रैम सपोर्टेंस AMD A4 सॉकेट के साथ ये मार्केट पे आता है और ये 3 इयर्स की वारंटी भी आपको मिल जाती है। तो इसकी जो प्राइस है ये है 4,535 रुपये। थर्ड में जो चीज़ है वो है आपकी मेन थिंग, आपकी स्टोरेज, जिसमें आप आपकी पूरी गेम्स, गाना, पिक्चर्स वगैरह आपको रखोगे। तो हम लोगों ने चूज़ किया है वेस्टर्न डिजिटल की तरफ से WD ब्लू। तो ये आप एक डेली ड्राइवर है, बेस्ट हार्ड डिस्क माना जाता है। 2015 से लेकर 2012 से लेकर ये बहुत ही अच्छा हार्ड डिस्क माना जाता है। तो ये आजकल के दिन में प्राइस है 3,377 रुपये। सेकेंड थर्ड जो चीज़ है वो है कॉशर की तरफ से कॉशर वेंगेंस जो रैम एक बहुत ही अच्छी चीज़ मानी जाती है, जिसके अंदर आपको आपके पीसी के अंदर आपको बूस्ट देखने को मिलता है। अगर आप रैम बहुत कम पावर के लगाओगे तो आपकी जो CPU है, आपकी जो मदरबोर्ड है, सब आपकी पूरी कंपोनेंट्स स्लो हो जाएगा, आप ठीक ठाक से काम नहीं कर सकते। तो इसलिए हम लोगों ने इधर एक गेमिंग पीसी जो क्योंकि हम लोग बना रहे हैं, तो पहले हम लोग इसमें 2400 mAh की रैम हम लोग सिलेक्ट किए हैं। ये कौशे की तरफ से आने वाला कौशा विंगन्स रैम है और ये एक 8 GB रैम है। आजकल के मार्केट पे मिनिमम गेमिंग के लिए 8 GB बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है। इसका प्राइस है मार्केट पे 3,600 रुपये। नेक्स्ट जो आइटम है वो है आपकी कैबिनेट। एक गेमिंग कैबिनेट, आप जब क्योंकि आप एक गेमिंग कंप्यूटर बना रहे हो पहले से, तो आपको एक गेमिंग कैबिनेट की बहुत ही सख्त ज़रूरत है, क्योंकि वो गेमिंग दिख रहा है। तो ये आता है एरोकूल की तरफ से एरोकूल बोल्ट RGB, जो कि एक बहुत ही अच्छा कैबिनेट है। सिर्फ 2700 रुपये पे आपको ये मार्केट पे देखने को मिलता है और ये बहुत ही बड़ा कैबिनेट है। अगर आप फ्यूचर पे इसके अंदर बहुत अच्छा कूलिंग सिस्टम इंस्टॉल करते हो, बहुत बड़ी मदरबोर्ड आप इंस्टॉल करते हो, तो अगर और भी फैंस इंस्टॉल करते हो, तो आपको ये आराम से इंस्टॉल करने के लिए स्पेस मिल जाएगा। तो इसकी जो टोटल प्राइस हो रहा है आजकल का इंडियन मार्केट पे 2020 पे ये है 18,848 रुपये। अब आप बात करोगे कि ये SMPS के बारे में, क्योंकि ये 20,000 के नीचे है, तो मैं इधर पे कोई एक्सटर्नल SMPS आपको देखने को नहीं मिलता। आप मार्केट से नॉर्मली 500 से लेकर 600 रुपये तक आप आराम से आपको एक 450 से 500 वाट तक SMPS आपको मिल जाएगा। तो क्योंकि उसकी प्राइस टोटल प्राइस तब होगा 19,400 से लेकर 19,500 तक। आप आराम से आपकी कंप्यूटर अंडर 20,000 एक PC बिल्ड कर सकते हैं। मैं पहले ही कहा कि मैं इधर पे जो कंपोनेंट्स आपको सामने दिख रहा है ये बहुत ही अच्छी कंपोनेंट्स है। आप बनाओ, आप इसके अंदर वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो, इसके अंदर आप थोड़ी बहुत एडिटिंग, बहुत ज़्यादा मॉडर्न गेम्स आप खेल सकते हो, और फिर भी वो 1080p लो सेटिंग्स पर 720p मीडियम हाई सेटिंग्स पे आप आराम से खेल सकते हो। कोई प्रॉब्लम और दिक्कत नहीं होगा। सब कंपोनेंट्स बढ़िया है मार्केट्स पे।
आज 2020 सीरीज़ पे ये बहुत ही फेमस है। सब कंपोनेंट्स आप इंस्टॉल करो, आप अच्छी दुकान से जाओ, इंस्टॉल करो, आपकी कंपोनेंट्स बहुत ही बढ़िया बनने वाला है। आपकी कोई गेम लैग नहीं होगा, आप आराम से ये खेलो और सपोर्ट करो हम लोग के चैनल को। अगर ये वीडियो को आप लाइक करते हो, शेयर करो और सब्सक्राइब करो मेरे चैनल को।